हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विशांत चौहान और वे के इलेक्ट्रॉनिक में आपका स्वागत है। तो ये मैंने नई शॉप खोली है अपनी परचून की दुकान में ही। तो मेरे चैनल पे जो भी नए हैं, मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं आपको टेक्नोलॉजी के बारे में समझाता रहूँगा। देखिए यहाँ पर मेरा बार कोड लगा हुआ है भारत पे का, और यहाँ से ये स्टार्ट है। और कुछ सामान यहाँ पर देखिए, ये पंखे वगैरह, बल्ब वगैरह, लीड वगैरह, सारा कुछ यहाँ पर मैंने थोड़ा सा सामान डाला हुआ है। तो आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। ये मैं हूँ। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।